JK24/7 के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका खैर मकदम है। कल से पहर हमने देखा कि कई जगहों पर जो है विंडस्टॉर्म आया और काफ़ी नुकसान यहाँ पर हुए। हमने यहाँ पर जायज़ा लिया बीरवा में और खान साहब के इलाके रैयार में भी कई जो है मकानों के छत उड़ गए और काफ़ी नुकसान हुआ है। और ये जो मकान मालिक हैं उनका यही कहना है कि हमारे जो ये नुकसानात है इसको जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के भी देखना चाहिए और हमें मुआवजा इसमें मिलना चाहिए। और बिल्कुल जो है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जो कहा गया था वो जो उसका असर हमने देखा, जो कि मौसमियात महकमे ने कहा था पहले ही कि जो भी फार फ्लंग एरियाज़ है वहाँ से जो है विंडस्टॉर्म गुजर सकता है और काफ़ी कहीं ना कहीं नुकसान हो सकता है। अब जुड़े रहें JK24/7 डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। Zanmış helikopter pakan. You reason. Bir zaman niyete tuğaska. Vermesine kalsan. Eti geçeyim. Kapıyı. रिश्तेदार पितर बोय तो अम्स नौसान तुम पान वुचान सर यह पान कर मजूर खास कर मिक्सर कम तो होतम बिचार यतीम तो यप अलग बिचार तो जैन वैन फिलहाल यह द्राव फिलहाल अयाल वयाल दोप खुदा खोतम दो रहम जल्दी कर कोशिश युथ बास थोड़ा बहुत अमिस कर कोशिश अयाल पान मजूर पे लेट पान हेक कॉल घर वजित कहें तो वन कोर तमिस फोन तमिस वो क्या गो हादसे तमिस वो घर कम ये हुश यह वो तमिस पता कहें बस दपान अमिस कर हिम्मत क्या मजूर पेश मिक्सर कम करान तो यह कल वाले बिचार नख अत हिसाब पान पता सर अत कोत लगान मकान बनानस यह मामूली कत क्या तुम पान टीन ताक लकर तमाम पत्थर वनकस बाकी नुकसान गो जबरदस्त ये लोग 1.5 वरी मकान पोहर बनावान अकिस वजह गो बनो पोहर 2 वरी लग बेकिस पोहरस बनावस वो बनाया ये बचन ये मकान पान मजूर अयाल तो कोड़ रात ये अयाल थो बे हमसायस नश तो पान वन पता कहें वो कोर फोन वोन दोपस योतान मगर तमिस वो कह मे दोप सुबह गम हाट पे तौर तो वो सिर्फ गुजारिश कर DC सबस SDM सबस तहसीलदार सबस ये कर माली मदद गरीब खानदान यतीम खानदान। Flash. Chalo.